उम्षान्ति, रंगू का पावन पर्व, खोली की आप सबको बहुत बहुत हादिक शुब काम नाएं, मंगल काम नाएं, सच्ची होली मनाएंगे, सच्ची होली क्या है? खोली का बहुत सुन्दर अर्थ, जो हमें परम पिता परमात्मा समझाते हैं, खोली बनना, अर्थाट पवित्र बनना, हमारा मन वचन करम पवित्र हो, ऐसे नहीं, अंदर कुछ और, बाहर से कुछ और, बाहर से मीठा बोलना, अंदर में दुर भावनाई रखना, कलुशित भावनाई रखना, यह पवित्रता नहीं, सच्ची पवित्रता, मन में भी शुब भावना, बोल में भी शुब भावना, करम में भी शुब भावना, तो सच्चे अर्थों में होली बने, हमारी कतनी, करनी, रहनी, सहनी एक समान हो, बहुत सुन्दर अर्थ है, होली बनना, अठाथ मैं आत्मा परमात्मा की हो ली, मैं आत्मा परमात्मा की हो गई, ऐसा निश्चे बुद्धी बन चाएं, कि मैं परमात्मा की हूँ, मैं जो हूँ, जैसी हूँ, परमात्मा की हूँ, और परमात्मा मेरे सदाही मददकार है, तीसरा बहुत सुंदर अर्थ है जिसे हम कर्मक्षेत्र पर प्रयोग करेंगे बीती बातों को बिंदू लगाना होली बनना अर्थाथ होली सो होली जो बीत गई सो बीत गई बीती बातों से तो केवल शीक्षा ली जा सकती है उनसे शिक्षा लेकर आगे बढ़ते रहना बीती बातों को याद करके वर्तमान को खराब नहीं करना पांस्ट के कड़वाहट से वर्तमान को कभी खराब नहीं करना लेकिन पाठ सीख लेना है कि इस परसिती ने इस व्यक्ति ने मुझे क्या सिखाया फिर से मन में शुभावनाई रखना और इस रंगों के त्योहार पर एक दूसरे को ज्ञान का रंग लगाएं पवित्रता का रंग लगाएं, शक्तियों का रंग लगाएं प्रभु के संग में ऐसे रंग जाएं कोई और रंग ना चड़े जो भी मिले, उसको भिनेविन ग्यान गुण शक्तियों के रंगों में रंगते चले जाएं और दिल से दुआएं देते चले जाएं कि आप सदा प्रसन रहें, सदा स्वस्त रहें, सदा नर्विक्न रहें ये दुआओं का रंग वो रंग है जिसे ये प्राप्त हो गया, उसे किसी की भी बद्दुआ नहीं लग सकती, इन दुआओं की रंग से पलते और बढ़ते आप आगे बढ़ते रहें, खुली मुबारक